Hey guys, welcome back to my channel. As you know, I am Neha. Guys, आज की वीडियो में शेयर करूंगी कुछ होम रेमेडीज फॉर कोल्ड एंड कफ जिन बच्चों की एज 6 महीने से ऊपर है। लास्ट वीडियो मैंने शेयर करा कुछ होम रेमेडीज एंड प्रिकॉशंस जिन बच्चों की एज 0 to 6 मंथ है, बट वो होम रेमेडीज एंड प्रिकॉशंस आप 6 महीने के ऊपर वाले बच्चों पर भी अप्लाई कर सकते हैं। आज की वीडियो में शेयर करूंगी कुछ होम रेमेडीज जो इजी टू मेक है, इजी टू अप्लाइड है एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग वो ट्राइड एंड टेस्टेड है। अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो वीडियो पूरी देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक जरूर करिएगा, लेकिन इन सबसे पहले जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड उसके बगल में एक बेल आइकन है, उसे भी क्लिक कर दीजिए ताकि आपको मेरी वीडियोस की अपडेट तुरंत मिल जाए और मेरी कोई भी वीडियो मिस ना हो। चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए लेट्स गो टू द वीडियो। अगर आपके बच्चों को कोल्ड और कफ की प्रॉब्लम हो जाए तो सबसे पहली चीज आपको ध्यान रखनी है कि रेगुलर इंटरवल में हल्का गर्म पानी अपने बच्चों को देना है। इस गर्म पानी में आप जीरा या अजवाइन डाल के बॉईल कर सकते हैं और एक बॉटल में स्टोर करके रख सकते हैं। फिर रेगुलर इंटरवल में अपने बच्चों को 1 या 2 स्पून पिला सकते हैं। इससे बच्चों को कोल्ड और कफ में बहुत आराम मिलता है। दूसरी चीज आपको ध्यान रखनी है, अगर आपके बच्चों को कोल्ड और कफ की प्रॉब्लम हो जाए तो आप सारी वेजिटेबल का सूप निकाल के अपने बच्चों को दे सकते हैं और उसमें से थोड़ी काली मिर्च भी डाल सकते हैं। इससे बच्चों को कोल्ड और कफ में बहुत आराम मिलता है। थर्ड रेमेडी है नीलगिरी का ऑयल। नीलगिरी का ऑयल मेडिकल स्टोर में मिल जाता है या आप इसे ऑनलाइन ऑर्डर भी कर सकते हैं। ऑनलाइन ऑर्डर करने का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगी, वहां से आप इसे ऑर्डर कर सकते हैं। नीलगिरी का ऑयल कोल्ड और कफ में बहुत ज्यादा आराम देता है। इसके लिए आपको कॉटन बॉल में नीलगिरी ऑयल लेना है और वहां पे लगाना है जहां पर बच्चा सो रहा है, या फिर बच्चों के कपड़ों में भी लगा सकते हैं। इससे बच्चों को सांस लेने में इजी हो जाता है और कोल्ड और कफ में भी आराम मिलता है। फोर्थ रेमेडी है विक्स वेपरअप। विक्स वेपरअप बहुत ज्यादा इफेक्टिव रहती है। इसके लिए आपको विक्स वेपरअप छोटे बच्चों के फीट पे रब करना है और उसके बाद कॉटन सॉक्स पहना देना है। इससे बच्चों को कोल्ड और कफ में बहुत ज्यादा आराम मिलता है। ये रेमेडी बिल्कुल ट्राइड एंड टेस्टेड है, आप इसे जरूर यूज कर सकते हैं। फिफ्थ रेमेडी में हम यूज करेंगे जिंजर और हनी। जिंजर यानी अदरक को हम थोड़ा सा ग्रेट कर लें और उसका जूस निकाल लें। उसके बाद उसमें थोड़ा सा हनी मिक्स कर लें और फिर उसको अपने बच्चों को दे दें। इससे पीने से बच्चों को गले में दर्द और कोल्ड और कफ में तुरंत आराम मिलता है। सिक्स्थ होम रेमेडी में हम यूज करेंगे लेमन, हनी और गर्म पानी। आधा चम्मच लेमन जूस, आधा चम्मच हनी और उसमें थोड़ा गर्म पानी मिक्स करके अपने बच्चों को देने से बच्चों को कोल्ड और कफ में तुरंत आराम मिलता है। ये रेमेडी भी बिल्कुल ट्राइड एंड टेस्टेड है, इसे आप जरूर ट्राई। सेवेंथ रेमेडी है यूजिंग टर्मरिक। अगर आपके बच्चों को ड्राई कफ की प्रॉब्लम है तो आप दूध में हल्दी मिला के दे सकते हैं। इससे बच्चों को ड्राई कफ की प्रॉब्लम दूर होती है और कोल्ड और कफ में भी आराम मिलता है। हल्दी में बहुत सारी ऐसी क्वालिटीज होती हैं, ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं जिससे बच्चों की इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है और कोल्ड और कफ से भी बचाती है। एथ होम रेमेडी है यूजिंग क्लोव्स यानी लौंग। 4-5 लौंग को तवे पे रोस्ट कर लीजिए और फिर ठंडा होने पे उसे क्रश करके उसका पाउडर बना लीजिए। फिर इसमें थोड़ा सा हनी मिक्स करके अपने बच्चों को सोने से पहले देने से बच्चों को कोल्ड और कफ में तुरंत आराम मिलता है। नाइन्थ होम रेमेडी है जिसमें हम यूज कर सकते हैं काली मिर्च और हनी। 1 चम्मच हनी में थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर डाल के उसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और फिर अपने बच्चों को दे दीजिए। इससे बच्चों को तुरंत आराम मिलता है खांसी और जुकाम से। ये रेमेडी बिल्कुल ट्राइड एंड टेस्टेड है, इसे आप जरूर यूज करिए। लास्ट होम रेमेडी यानी 10th होम रेमेडी, इसमें हम यूज कर सकते हैं तुलसी के पत्ते, अदरक, हनी। थोड़ा सा पानी बॉईल करने रखिए, उसमें 4-5 पत्ते तुलसी के और 1 चम्मच अदरक का रस डाल के बॉईल करिए और तब तक बॉईल करिए जब तक का पानी आधा ना रह जाए। उसके बाद उस पानी को छान लीजिए और जब पानी हल्का गर्म रह जाए उसमें हनी मिक्स करके अपने बच्चों को दीजिए। इससे बच्चों को कोल्ड और कफ में तुरंत आराम मिलता है। ये भी रेमेडी बिल्कुल ट्राइड एंड टेस्टेड है, इसे भी आप यूज कर सकते हैं। तो गाइस, ये थी कुछ होम रेमेडीज फॉर कोल्ड एंड कफ उन बच्चों के लिए जिन बच्चों के एज 6 महीने से ऊपर है। आप इनमें से कोई भी होम रेमेडी पिक कर सकते हैं और अपने बच्चों को दे सकते हैं। गाइस, मैं एक बार फिर बताना चाहती हूँ, ये सारी होम रेमेडीज ट्राइड एंड टेस्टेड है, इसलिए इनमें से कोई भी एक होम रेमेडी देने से पहले आप बिल्कुल भी ना घबराएं और आप मुझे जरूर बताएं कि आप कौन सी होम रेमेडी पिक कर रहे हैं और कौन सी होम रेमेडी आपके बच्चे पर ज्यादा वर्क कर रही है। अपना फीडबैक जरूर शेयर करें। फीडबैक शेयर करने के लिए कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हैं। इससे मुझे पता लगता है कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी और आपको कौन सी होम रेमेडी ज्यादा अच्छी लगी। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक जरूर करिए, शेयर करिए, उसमें कमेंट करिए और अगर आपने मेरा चैनल तब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब करिए।
सब्सक्राइब करने के लिए यू हैव टू क्लिक ऑन सब्सक्राइब बटन एंड ऑल्सो प्रेस द बेल आइकन, जिससे आपको मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए और मेरी कोई भी वीडियो मिस ना हो। गाइस, मैं जल्दी ही नई वीडियो के साथ आऊंगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए एंड कीप स्माइलिंग ऑलवेज। बाय बाय।